तो ये है फायरबोल्ट ब्लिज़ार्ड अल्ट्रा और दोस्तों इसका लुक ना रोलेक्स डायटोना रेनबो जैसा ही है, लेकिन इसका स्पेशल लॉन्च प्राइस है 3999 रुपीज और इस प्राइस पॉइंट में उससे भी अच्छे फीचर्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। 1.28 इंचेस का एचडी डिस्प्ले यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। लुक्स ना काफी किलर है। ब्लूटूथ कॉलिंग का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। 2 इनबिल्ट गेम्स भी दिए गए हैं। IP67 रेटेड वाटर रेजिस्टेंट ये होने वाली है। यहाँ पर आपको कंप्लीट हेल्थ केयर जो है वो देखने को मिल जाएगी और ये जो क्राउन है ना वो वर्किंग क्राउन होने वाला है। तो दोस्तों आप इसके हेल्थ केयर के ऊपर ज्यादा रिलाई नहीं कर सकते, लेकिन लुक्स के ऊपर ना काफी ज्यादा अच्छे से रिलाई कर सकते हो। स्टाइलिश स्मार्ट वॉच चाहिए तो आपको डेफिनेटली इसके लिए जाना चाहिए।